ये कौन है? ये तो एम्बुलेंस है। अरे बाप रे, इसके तो टुकड़े हो गए। अब इनको जोड़ना पड़ेगा। देखते कैसे जुड़ते हैं। पहले हम इसके पीछे का पार्ट लगा देते हैं। अब हम इसके पहिए लगा देते हैं। अब क्या लगाएंगे? अब सीट लगा देते हैं। अब स्टीयरिंग भी लगा देते हैं। अब पीछे का दरवाजा, आगे का दरवाजा, सायरन और हेडलाइट। चलो, हो गई हमारी एम्बुलेंस तैयार। उहू। चलो, अब हम काम पे निकलते हैं। चलो, आगे चलते हैं और आगे चलते हैं, आगे चलते हैं और आगे चलते हैं, आगे चलते, आगे चलते, आगे चलते हैं, आगे चलते, आगे चलते, आगे चलते हैं। अरे, एक कोई है जिसको मेरी मदद की जरूरत है। इसको हम मदद करते हैं। चलो, इसको देते हैं गाड़ी के अंदर और इसको ठीक कर दे। चलो, अब ये ठीक हो गया। उहू। करो एंजॉय। चलो, अब हम चलते हैं अपने काम के लिए। टाटा। चलो, अब हमारा मिशन हो गया।